नमस्कार मित्रों, मैं सुरेश प्रमाणिक आयुर्वेद सलाहकार यूट्यूब चैनल अमृत वेदा में आप सबों को स्वागत करता हूं। मित्रों, पड़ोसी सभी राज्यों में मानसून प्रवेश कर चुका है और मानसून का प्रथम बारिश हमारे लिए कितना नुकसानदायक है उस संबंधित हम लोग कुछ बातें करते हैं। गर्मी का अंत होने जा रहा है, ग्रीष्म ऋतु का अंत होने जा रहा है। भीजने के कारण अगर किसी भाइयों बहनों का, मित्र बंधुगण का अगर सर्दी खांसी से अगर पीड़ित हो जा रहे हैं तो मैं एक ऐसा प्रोडक्ट का चर्चा करने जा रहा हूं जो आयुर्वेद द्वारा बनाया गया है, आयुर्वेद पद्धति से बनाया गया है। इसका नाम है एस्टोनिया 1 का वनटस कफ रेमेडी, जो मधु पेस्ट में प्रोडक्ट तैयार किया गया। आप मित्रों आप देख सकते हैं ये प्रोडक्ट 100 ml का है, लगभग 150 से 55 रुपए के आसपास में बाजार में आपको मिल जाएगा। मित्रों चलते हैं इस प्रोडक्ट में क्या क्या कंपोजिशन है, इस प्रोडक्ट का कंपोजिशन के बारे में चर्चा करते हैं कि इसमें कंटकारी है, बासक पत्ता है, जस्टी मधु है, अपमार्गा है, तुलसी है, सौंठ है, अमलतास है, सोमलता है, पुष्पक मूल है, कायफल है, मेंथल है और मधु बेस में इसको तैयार किया गया है। मित्रों अगर आप सर्दी खांसी से परेशान अगर है, खांसते खांसते अगर परेशान है तो इस कफ सिरप को आप आजमा कर देख सकते हैं। ये कफ सिरप 10 साल से ऊपर वाले 10 ml करके 3 टाइम सुबह दोपहर शाम लें और 10 साल से नीचे वाले 5 ml सुबह दोपहर शाम लें। आप देख सकते हैं ये इतना बेहतरीन कफ सिरप बनाया गया है। ये कफ सिरप आपका 2 से 3 दिनों में आपका खांसी से निजात पा सकते हैं। धन्यवाद मित्रों। अगर इस आयुर्वेदिक कफ सिरप के बारे में जो आपको मैंने जानकारी दी हो, अगर जानकारी अच्छा लगा हो तो मेरा इस YouTube चैनल को लाइक करें, शेयर